हम दावकी से आते हुए हम क्रांगसुरी वाटरफॉल्स में रुका था। ये रास्ता है। रास्ता बहुत खूबसूरत है, बहुत पीसफुल है। इतना सुंदर था कि मैं ऐसे ही देखते रह गए थे। हम मॉर्निंग में आए थे तो ज़्यादा क्राउड नहीं था, बहुत अच्छा था रास्ते में। हम बहुत पीसफुली हम इतना खूबसूरत नज़ारा को एंजॉय करते हुए चले गए थे। और वहाँ पे पहुँचते मुझे लग रहा था दिस इज़ अनरियल। इतना खूबसूरत वाटरफॉल है, पूरा ब्लू वाटर, दिस इज़ नॉट एडिड। यहाँ पर आप स्विमिंग कर सकते हो। वहाँ पर आपको लाइफ जैकेट पहन के ही स्विमिंग करना अलाउ है, उसके लिए अलग सा टिकट लेना पड़ेगा। एंड द व्यू इज़ सच अनरियल। आई रियली एन्जॉय। आपको मेघालय जा रहे होंगे तो क्रांगसुरी ज़रूर जाना चाहिए।